प्रेगनेंसी में कोल्ड और कफ हो जाए तो क्या करें? घबराने की ज़रूरत नहीं है। आइए जानते हैं। प्रेगनेंसी के टाइम सर्दी खांसी होना कॉमन है, लेकिन इससे पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले खुद से कोई भी मेडिसिन बिल्कुल ना लें। गर्म पानी से गरारे करें, हल्दी वाला दूध पिएं और स्टीम ले सकती हैं। रेस्ट ज़्यादा करें और बॉडी को वार्म रखें। अगर प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ जाए तो डॉक्टर से कंसल्ट करना ज़रूरी है। थोड़ी केयर और पेशेंस से कोल्ड कफ प्रेगनेंसी में सेफली ठीक हो जाता है। ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें। धन्यवाद।